मार्च की समाप्ति से पहले ही 37 डिग्री तक पहुंचे तापमान के बीच अचानक मौसम बिगड़ गया। पिछले 2 दिनों से कोरबा जिले के विभिन्न क्षेत्रों में अंधड़ के साथ बारिश और ओलावृष्टि का सिलसिला बना हुआ है। कोरबा में दूसरे दिन भी तेज हवा चलने के बाद बारिश हुई, जिससे कई इलाके तरबतर हो गए। बेमौसम हुई बारिश के कारण जन स्वास्थ्य पर संकट पैदा हो गया है। मौसम विभाग ने अगले 24 घंटे में इसी प्रकार की हालत बनने की संभावना जताई है।